Today, the Action Committee protested in an innovative way and carried out a water satyagraha on the demand for the restoration of Kandhapali Lake under Balangir municipality. The Action Committee members protested by going deep inside the lake, which is now turned into a heap of garbage. The sewage water is seeping into the lake. As a result, people are not able to use lake water and are suffering from various skin diseases. The legitimate demands of the people of the region have been repeatedly ignored. Today, the agitated people opted for water satyagraha and asked the mayor and the collector to come and visit the lake, which has become unusable now. कनपाली बंदर पानीटा केते मैला हो गलान इने जदि टिके आपन ठिया उठबे तो गोड़ हाथ खुजे बसुचे तो इथरे कांता रे जेन हमर माँ माने गाधुचन जेन पड़ावासी गाधुचन केन हिसाब रे असुविधार सम्मुखीन होतबे इथरु सीधा सड़क आपण माने जानी पारुथबे। आज आम अनुरोध करूँ जिला प्रशासन जिला पौर प्रशासन आ ओडिशा सरकार को जल्दी ऊपर ध्यान दौन इ पानी के देखिक जल्दी ध्यान दौन आउ इ बंद कंदारी पुनरुद्धार हो पारबा इ पानी केन्दारी सफा हो पारबा से दिगरे उचित पदक्षेप नौन नचेत आज पड़ावासी 2 और 3 नंबर वार्ड क्रियानुष्ठान कमिटी तरफ आज आम जल सत्याग्रह करुचु आगामी दिन रे इ आंदोलन के आउरी भयावह करमु कहाँ बा आज्ञा गंधी बासी जाऊे जे नाड़ के समले भर करुचे जे नाड़े फेफल उफली जाऊे गंधी जाऊे देमु और कपड़ा लता घर के गले गले घरे गले गंधी जाऊे सुखले जाके पिंधि होमें बंधर दाबी कर आगे गाधवार आम ये पानी खाई खाई आमर दिन जाइए ये पानी गाधी गाधी आमर दिन जाइए आज आम एंता अवस्था ही गलु बुढ़ी बेल के बेले पानी बहुत गंधी बासी जाऊे आरु से शांति पड़ा आरु हेटा नहीं कि आयर नहीं कि किसी नहीं न सब ड्रेन पान लेट्रिन पान मैंने सब पले होचे जदि मुदी गुटे पिंधि देथमु रुपाटा बेले ने कला बिटबिट हो जाऊे आर पानी गाधमु खुजे हे पूरा आम देह मुड़ मैंने पूरा ये गाधी आसी नहीं पार पानी भी दिने आसले दिने नहीं आवा इनो बिना के एंता गुटे दिन थिला जे आमे का करथुनु इनर पानी नहीं कर आज राति छुआटे हला बेले पानी घरे नौथुनु आर गुधौथुनु पानी घरे नौथुनु आर आमे दार रांधि कर खाउथुनु भात रांधुथुनु भात मली फुल बागर होतला से दिन एहे देखा नहीं न आगे और एहे देखा जनता अवस्था है जे पानी सुचा झाड़ा पानी जा। They informed the district and mayor in writing about this. Keeping in view the problems of the people, the MLA of Balangir, Narsingh Mishra, provided a grant from the MLA fund for the mentioned problem. On the other hand, the state government has also given billions of rupees for the improvement of lakes and canals in the city. But even after 2 months have passed, the administration is not taking any steps towards the same. जेतु आमर जेते बन अच्छे समस्त जाइए कलेक्टर ऑफिस आगे धारणा दिहला सरकार पे प्रेसर कराला किंतु से माने कनपात नहीं कले कौन पदक्षेप नहीं ले से लगी आमर बेहरापाली वाले जल सत्याग्रह कले पानी के उतरले बाध्य होकर पानी भितर उतरिकी अभिनव उपाय धारणा दे आज से परिस्थिति जेहेतु कनपाली वाले भी 2 मास आगु जाकर धारणा देन कलेक्टर ऑफिस रे गुहारी करिजन किंतु गुहारी के नहीं शुणी खातिर नहीं करी से लगे आज बाध्य होकर पानी के उतरिकी आज अभिनव उपाय दाबी हासिल करवा लगे चेष्टा चली 1.5 मास 2 मास हलान जिलापाल ऑफिस सामने सब पड़ा वाले सब वार्ड वाले धारणा बसले तथापि बंद मैंने सफा नहीं कले कि पुनरुद्धार नहीं कले तापर बेहरापाली रे पानी भीतर के लोक उतरवाली बाध्य हेले सरकार के जनाबार लई आज आज कनपाली पड़ा बंद रे पड़ावासी मैंने आज पानी भीतर के उतरवाली सरकार दाबी दाबी पूरण करवार उतरीचन किंतु यदि सरकार नहीं करबे मासे भितरे सबू बन आम नहीं कहबा जे पंख उद्धार कर याचिन वर्षा दिन पंख उद्धार करवार लई वर्षा सरले पंख उद्धार करबे किंतु लोक गाधवाली पानी सफा करूँ आउ इने से चून दौन लोक एंता गाधी पारबे सेटा आम आज जिला प्रशासन के दाबी करूँ चेयरपर्सन के दाबी करूँ बलांगीर ईओ के दाबी करूँ जे लोक गाधवार लई सफा करूँ वर्षा पर पंख उद्धार करूँ। Stay tuned to Orissa Post Live for more such updates.